दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो दोस्तों? आज ਅਸੀਂ जा रहे हैं जनाब ਲਈ भतरीआ मेरा जा रहा है वापस हांगकांग। उसकी छोड़न जुलिया वा दुए शहर तरलाक। अस हूँ निकले लगे इतों, तकरीबन टाइम हो गया वै 5 होने पे। हूँ निकला गए तो फिर इंशाल्लाह इसकी छोड़ के फिर हमने वापस नाल रवो। सही दसने जनाब तरलाक भी इतों 1.5 घंटा लगना मैं। आ जाओ फिर। हाँ जी दोस्तों, असी हूँ निकल आए हैं तो इंशाल्लाह 1 घंटा लगसी पूरा इतों रवांगे तुसाने।
अस्सलामुअलैकुम। हाँ जी दोस्तों, ये जनाब मेरे उस्ताद मोहतरम, मेरे दोस्त, मेरे भरा करीम भाई। ये जनाब आज बना लगे बिरयानी, मटन बिरयानी। ये इंडिया की स्पैशल जनाब जी मटन बिरयानी बनाने। असां तुसीं दसांगे जनाब इन्होंने हत्थों का जायका, असां तुसीं बिरयानी भी दसांगे। ये पहले तो हमारे उस्ताद ना मिलो तुसी करीम भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल है भाई, ठीक हो? ये जनाब ये सारे की सलाम दे लगे। इधर इन्ना पानी रखे है मैं चावलों वास्ते। असल दम बिरयानी ये बनना गई है, ठीक है। हाँ जी दोस्तों, यह जनाब उस्ताद मेरे ला रहे बिरयानी नू दम, ठीक है। ਇਹ ਬੰਬੇ ਬਿਰਿਆਨੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਅੱਜ ਉਹ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਨਾਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਬੰਬੇ ਬਿਰਿਆਨੀ ਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਸਪੈਸ਼ਲ ਜਨਾਬ ਲਈ ਬੰਬਈ ਦੀ ਬਿਰਿਆਨੀ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ। हाँ जी दोस्तों, यह जनाब बिरयानी दम बस रेडी हो गई है। तो चावल असी पा लिया, सारा कुछ रेडी है। बस है उत्ते जनाब रंग पा के हुण असी लगे हैं जनाब दम लान, ठीक है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, उस्ताद जी क्या खुशबू है बिरयानी की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाह जी उस्ताद जी, खुशबू तो नहीं आ रहा, लेकिन इधर आ रहे हैं। मारो परता परता मारो ना, परतो इसकी थलियों जनाब अली सादे रह गए यार। वैसे तो शोर बनते हो, वीडियो बना रहे हैं तो सादे बनते हो। मिट्टी पर पानी फेंक दिया है। हाँ ना, वैसे ही आप ठीक भाई, एक देगा ना, ज़बरदस्त है जी उस्ताद जी। ये कितने की प्लेट है? ये रेसिपी सी बेचने हैं, प्लेट नहीं बेचने। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, पैसे से नहीं मिलते भाई ये चावल। ये सिर्फ उस्ताद ने अपने शागिर्द के लिए बनाया, वैसे ही प्यार मोहब्बत। हाँ, प्यार मोहब्बत में। जब खाना फिर उधर बना लेंगे। हाँ जी दोस्तों, असानी जनाब बिरयानी रेडी हो गई है। तो उस्ताद ने जनाब ने यहाँ दावत की है, चेक करो। हाँ जी उस्ताद जी, बड़ी मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया तुसा ना, बड़ी अच्छा जनाब अली मेहनत करके बनाया। हाँ जी दोस्तों उम्मीद है कि तुसें इस ब्लॉग चंगा लगा होगा अज ना। असा हूँ मैं हूँ निकल रहा वापस। वैसे भी रात हुई है काफ़ी ज़्यादा, रोडे पर रश रुश भी होना वा। मिलांगे इंशाल्लाह अगले ब्लॉग में। अज ना ब्लॉग ख़त्म करने हैं। बिरयानी तुझे पसंद आई होगी, उस्ताद माड़े बहुत अच्छी बिरयानी बनाने ने, यकीन करोगे। मैं जो जायका ना मैं जायका सुना शेयर ना कर सकना, उसमें तक क्या तो है, लेकिन जायका सुना मैं शेयर ना कर सकना जो जायका सी उसना।
इंशाल्लाह मिलांगे अगले व्लॉग में, तब तक इजाज़त दो। रिक्वेस्ट फिर वही है कि चैनल की सब्सक्राइब करो, शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली मेम्बर्स की, दोस्तों की, सारे की वीडियो शेयर करके उन्होंने रिक्वेस्ट करो कि चैनल सब्सक्राइब करो सबसे ज़्यादा। और दुआओं याद रखो, अपना ख्याल रखो बहुत ज़्यादा। इंशाल्लाह मिलेंगे अगले व्लॉग में, तब तक इजाज़त, फ़ी अमान अल्लाह।